ऐतिहासिक शैक्षणिक साहित्य व संस्कृतीची जोड म्हणजे स्मार्ट जीवन एक नृत्य कला उत्सव आहे त्यामुळे आयुष्यातील चढ उतारातून मार्ग काढता आले पाहिजेत आपल्यामधील क्षमता ओळखून सकारात्मक तणावमुक्त जीवन जगण्याची कला अवगत करावी चेहऱ्यावरील हास्य मनातील समाधान आणि आत्मिक सुखाची अनुभूती घेत आनंदी जीवन जगावे असा अनुभव जागतिक ख्यातीचे तत्वज्ञ शास्त्रज्ञ लेखक व आध्यात्मिक ऊर्जेचे प्रभावक श्री भूपेंद्र यांनी दिला आत्मबोध या दोन विचारातील दोन शाश्वतातील शांतता आपल्याला यामध्ये वाहक म्हणून उपयुक्त ठरतात असे त्यांनी नमूद केले वैज्ञानिक आध्यात्मिक व सांस्कृतिक यांचा त्रिवेणी संगम असलेल्या मेटा अवेकनिक या कार्यक्रमातून पुणेकरांना आत्मिक संजीवनीची अनुभूती मिळाली तत्वज्ञ शास्त्रज्ञ श्री भूपेंद्र यांच्या ऊर्जादायी मार्गदर्शनाने व सहवासाने अनेकाच्या जीवनात आनंद पेरला सोल फाउंडेशन इंडिया आणि सर्कल ऑफ कॉन्सियनेस अँड हॅपीनेस कॅलिफोर्निया यांच्या संयुक्त विद्यमाने हॉटेल रामे ग्रँड येथे मेटा अवेकनिक कॉन्सर्टचे आयोजन केले गेले होते लेबल ऍपचे संस्थापक प्राचार्य डॉक्टर श्रीकांत कल्लूरकर अलाड विद्यापीठाच्या कुलगुरू डॉक्टर पूनम कश्यप पुणे विद्यार्थी गृहाच्या अभियांत्रिकी महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ धनश्री नानिवडेकर आद्या ज्वेलरीच्या सायली मराठे इंडिगो रुसच्या सुषमा चोपडा सर्कल ऑफ कॉन्सिनेस अँड हॅपीनेस कॅलिफोर्नियाच्या प्रतिनिधी कीर्ती गद्रे आदी मान्यवर यावेळी उपस्थित होते और जरूरत इसी चीज़ की है कि हम अपने खुद के पोटेंशियल को जानें, अपने खुद के अंदर जो छिपी हुई हमारी हिडन पावर्स हैं उनको एक्सप्लोर करें मोटिवेशन इज अ काइंड ऑफ थिंग सैड दैट इज़ लाइक शावर यू गैट एंड यू पर गैट थोड़ी देर के बाद अब ऐसे ही हो जाते कुछ चीज़ें हैं जो हमें अपने बारे में जाननी चाहिए हम हमेशा दुनिया की बात करते हैं बाहर की बात करते हैं समाज दुनिया संसार लेकिन अपने बारे में कभी नहीं जानना चाहते अपने बारे में कभी हमारे पास जानने के लिए समय भी नहीं होता तो ये जो पूरा प्रयास है जो खुद को जानने का है खुद से खुद की जो दूरी है उसको घटाने का है और जब आप खुद को जान लोगे तो दुनिया को अपने आप जान लोगे क्योंकि दुनिया कुछ और नहीं है जो आप खुद हो वही दुनिया है दिस इवेंट इज ऑल अबाउट सेल्फ डिस्कवरी इट्स नॉट अबाउट एनी का जर्नी जानना चाहिए मैं हूं मैं हूं मीनिंग ऑफ लाइफ टारगेट्स गोल्स इन लाइफ बट वी आर ऑलवेज अवे फ्रॉम आवर सेल्फ हमारा अपना सेल्फ क्या है हम क्यों है यहाँ लड़ना झगड़ना मारना गिरना दिस इज अ रेट रेस यू आर ट्राइंग टू गो समवेयर एंड यू आर रीचिंग नो वेयर यहाँ से चलते हो घूम फिर के वहीं आ जाते हो एक लूप है एक एक सर्कल है इस सर्कल से बाहर कैसे निकले उस गति तक कैसे पहुंचे जो हमारी हमारी अपनी जिंदगी को गति दे सके दिशा दे सके दिस होल एफर्ट इज अबाउट सेल्फ आत्मा इसीलिए इसका जो मेन टूल है वो भी आत्म विचारा या सेल्फ डिस्कवरी इसको कहा गया है और खुद को जानने के बाद कुछ जानना बचता भी नहीं वो एक अल्टीमेट डिस्कवरी है जब आप खुद को जान लेते हो फिर कुछ नहीं बचता आगे जान के टारगेट गोल्स ये सब तो जिंदगी में आदमी के अपने बनाए हुए हैं बहुत छोटी चीजें हैं जिन चीजों के पीछे आप भाग रहे हो ये बहुत छोटी चीजें हैं खुद को छोड़कर कहां भागोगे और जब भागोगे तो फंसोगे ये वैसे ही हो गया कि कार स्टार्ट की इंजन स्टार्ट किया गेयर लगाया और खुद बाहर कूद गए तो वो कार कहां जा रही है किस तरफ जा रही है किस डायरेक्शन में जा रही है कोई है ही नहीं उसका ड्राइवर है नहीं वैसे ही लाइफ हो गई है ड्राइवर ड्राइवर लेस कार जैसे कहीं नहीं पहुँच सकती वैसे ही कॉन्शियसनेस लेस लाइफ कहीं नहीं पहुँच सकती तो आपको अपनी चेतना को जानने उसको दिशा देने उसको जगाने और उसकी दिशा में चलने की जरूरत है दिस कॉन्सर्ट इज अबाउट लाइफ सेलिब्रेशन देर इज नो टीचिंग टू से ट्रूथ हम कहीं भी कितनी भी लंबी दौड़ लगाए लेकिन पहले अपने आप को जान लें हमें जाना कहाँ है हम हैं कौन हमारी डेस्टिनेशन क्या है अगर हमें डेस्टिनेशन नहीं पता तो कितनी भी दौड़ लगाए कहाँ पहुंचेंगे वहीं माझं नाव कीर्ती गद्रे मी मूळची पुण्याचीच आहे आणि आत्ता सध्या कॅलिफोर्नियामध्ये असते आणि मेटा अवेकनिंग ही एक खूप छान ग्लोबल मूवमेंट आहे आणि मी मगाशी म्हटलं तसं की मेटा अवेकनिंग हे एक नवीन एज तयार होत आहे जसं आपण स्टोन एज आईस एज डिजिटल एज इंडस्ट्रीयल एज आणि इवन आत्ता ए आय एजमध्ये जगतो आहोत तसं इट इज टेकिंग अस टुवर्ड्स मोर कॉन्शियस वर्ल्ड मोर टुवर्ड्स नोईंग अबाउट आर ओन सेल्फ कारण की ही एक फिलॉसॉफी नाही आहे सर नेहमीच म्हणतात आणि स्वत कुठल्याही सक्सेसचा मार्ग हा स्वतःला ओळखण्यापासूनच जातो कारण ते एक पॉवर हाऊस आहे आणि मेटावेकनिंग ह्या कार्यक्रमाची सुरुवात ही इथे पुण्यामध्ये झाली काही तुमच्यासारख्या सगळ्यांनी या कार्यक्रमाचा भाग घालून त्याची त्याचा लिटरल सेन्समध्ये एक्सपिरियन्स घेतला आणि सरांचे सगळे सेशन्स हे हायली एक्सपिरियन्शियलच असतात सो सर नेहमी म्हणतात की परसिव्ड नॉलेज आणि एक्सपिरियन्स्ड नॉलेज ह्याच्यामध्ये फरक आहे आणि स्वतः एक्सपिरियन्स घेतल्यानंतर स्वतः एक चव चाखल्यानंतर त्याची जी एक अनुभूती येते ती आपण आज सगळेजणं आपल्यासोबत नेत आहोत आणि खूप मला खूप या गोष्टीचा आनंद आहे की आ, ही ही मूवमेंट ही सग्न एकमेक जोड़ती है स्वत कनेक्ट करनापसूँ सो स्वतंत्र सुरुआत होती है एंड दैट इज हाउ वी आर गेटिंग कनेक्टेड टू द एंटायर वर्ल्ड यूनिवर्स एंड टू द सक्सेस थैंक यू ओके मेरा नाम पूनम कश्यप है मैं अलर्ड uh, यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हूँ यहाँ का जो ये प्रोग्राम रहा है काफ़ी अच्छा रहा है स्पेशली uh, जो एनलाइटनमेंट है That is more important, especially for everybody. So I believe ki this is really good event and one should attend that. main यहाँ पे attend करने के लिए पूना में भी रहते हैं और ये फंक्शन ये प्रोग्राम अटेंड करने से पहले बहुत नेगेटिविटी थी हमारे अंदर मालूम हमको सब रहता है कि क्या एक्चुअली में क्या है मॉरल क्या है बट उसको रास्ता दिखाने वाला कोई चाहिए इस प्रोग्राम को अटेंड करने के बाद एक एनर्जी सी फील हो रही है पॉजिटिविटी आ गई है और लग रहा है कि अब खुश रहेंगे कितने भी चैलेंजेस आएंगे लाइफ में उनको हम फेस करेंगे और खुश रहेंगे आ, हीलिंग सेशंस तरह चांगले होते पर न, फ्लो ऑफ द इवेंट मधे जर अपन सगड़े जर गोष्टी बगितर स्पिरिच्युअलिटी आनी आ, ओवरऑल स्वतःचं सेल्फ अंडरस्टँडिंग जे आहे याची क्लॅरिटी इथे खूप चांगली मिळाली की आ, ट्रेडिशनल वेने आपण जो स्पिरिच्युअल आणि अध्यात्म याचा अर्थ लावत होतो आणि आज सायंटिफिक वेने स्पिरिच्युअलिटी आपण स्वतःला कशी जोडणार आहोत आणि त्याच्यातून स्वतःचं जो अवेकनिंग आहे म्हणजे रिअली मला मी सापडले आज थँक्यू खूप वेगळा स्पिरिच्युअल इव्हेंट आहे म्हणजे स्पिरिच्युअल स्पिरिच्युअल नाही आहे तर तुमच्या सायंटिफिक वेनी तुम्ही स्वतःचे उद्दिष्ट कसे गाठू शकता आणि ह्याच्यानं ह्याच्यामुळे स्वतःची प्रगती कशी करू शकता फक्त स्वतःची नाही तर बाजूच्याची किंवा दुसऱ्यांची सुद्धा मदत कशी करू शकता याचा खूप छान अनुभवती आज आली थँक्यू